हम्म कौन है? कौन है? अब खाना खा लो। मीठू हाँ, खाना खा लो। चलो अब नहीं उठाओ उसको। बस फिर पिटाई करेंगे। ना भाई अब नहीं करना। अब पिटाई करेंगे। शैतानी की थी। डांस करके दिखाओ। डांस कर दो एक बार। मिठुआ ऐसे ऐसे कर दो, देखो डांस ऐसे। करो। हाँ एक बार करो। एक बार खाना देंगे फिर। अरे उसको लेके नहीं, गिर जाएगा। फेंक दिया। शरारत की? किसने की? मिठू ने की? आओ।